मोबाइल का साउंड बढ़ाना काफ़ी आसान है। अगर आपके मोबाइल में साउंड कम हो गया है और उसे आप 10 गुना साउंड बढ़ाना चाहते हैं तो कैसे आप बढ़ाएंगे। तो किसी भी फ़ोन में मोबाइल का साउंड ज़्यादा बढ़ाना है तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, सही तरीक़े से देखिए, तो आप अच्छे से सीख पाएंगे। नहीं तो आप बाद में कहेंगे कि हम अच्छे तरीके से नहीं सीख पाए। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी फ़ोन में ज़्यादा स्पीकर का आवाज़ बढ़ा दीजिएगा और अच्छे से फ़ोन आएगा तो आवाज़ सुनाई देगा और बात करेंगे वो भी सुनाई देगा और रिंगटोन बजेगा वो भी सुनाई देगा, कहीं से कॉल आएगा वो भी सुनाई देगा। तो चलिए आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आपको ध्यानपूर्वक आना है अपने फ़ोन के सेटिंग में और यहाँ पे देखेंगे कि हमारे फ़ोन में सेटिंग है तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस प्रकार सेटिंग दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं और आप ऊपर ऐसे बढ़ाएंगे, उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम साउंड। उसके बाद नीचे वॉल्यूम का ऑप्शन है तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद रिंगटोन का ऑप्शन है तो आपको इसको फुल कर देना है। उसके बाद इसको मीडिया का फुल कर देना है। उसके बाद आपको फुल करने के बाद यहाँ से बाहर आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो रिंगटोन, मीडिया, नोटिफिकेशन, सिस्टम, एआई असिस्टेंट, उसके बाद अलार्म। तो यहाँ पे देखिए रिंगटोन है, ये आपके मोबाइल पे कॉल आएगा तो ये रिंगटोन का आवाज़ सुनाई देगा और आप किसी से बात करेंगे वो भी आवाज़ सुनाई देगा तो ये रिंगटोन में आता है। और मीडिया यानी कि अगर आपके फ़ोन में आप कोई वीडियो चलाकर देख रहे हैं यूट्यूब पे या फेसबुक पे या कहीं का वीडियो आपके व्हाट्सएप पे आया है, उस वीडियो को देख रहे हैं आप, तो मीडिया का आवाज़ कम रहेगा तो सुनाई नहीं देगा तो आपको इसको फुल रखना है। तो यहाँ पे हमने फुल कर दिया है। उसके बाद नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है तो आप देख सकते हैं कि जो नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है तो ये आपके मोबाइल में मैसेज आता है कहीं से तो आवाज़ सुनाई देगा। उसके बाद सिस्टम, आपके फ़ोन में जो साउंड है जो अच्छा से बजता है उसका क्वालिटी वो सिस्टम में आता है तो इसको फुल रखना है। उसके बाद एआई असिस्टेंट यानी कि अगर आप गूगल यूज करेंगे, यूट्यूब यूज करेंगे या कोई भी प्लेटफॉर्म यूज करेंगे यूट्यूब के जैसा तो आपको अच्छा से सुनाई देगा और आप बोलेंगे तो। उसके बाद अलार्म का है तो अलार्म भी अच्छा से सुनाई देगा। जब आप सो जाएंगे और लगाएंगे अलार्म, सुबह उठेंगे तो अच्छा से सुनाई देगा, ये उसका आवाज़ है। तो इस प्रकार से आप अपने मोबाइल में साउंड का वॉल्यूम 10 गुना बढ़ा सकते हैं। और एक दूसरा तरीका है, जैसे कि आपके मोबाइल का जो स्पीकर है उसमें अगर गर्दा उसमें ढुक जाता है, उसके बाद अच्छा से आवाज़ सुनाई नहीं देता है, उसके बाद घरघराता है, तो आपको क्या करना है कि उसे आप कोई अच्छा ब्रश से साफ़ करके निकाल सकते हैं, उसके बाद आवाज़ अच्छा से सुनाई देगा। तो ये सबसे आसान तरीका है जो आपको इस वीडियो में बता दिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए।